डियर स्टूडेंट्स, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्प्लिटिंग ऑफ एस टू। ठीक है, तो आज हम स्प्लिटिंग ऑफ एस टू के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा है कि जो एस टू होते हैं वो पल्मोनरी और अयोटिक वाल्व क्लोजर की वजह से बनते हैं। ठीक है, यानी जब हमारे पास पल्मोनरी आर्टरी और अयोटिक आर्टरी क्लोज हो जाती है तो इससे हमारे पास एस टू प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो जो एस टू है इट इज इक्वल टू ए टू पी टू। ठीक है, ए टू पी टू, ए टू का मतलब क्या है, क्लोजर ऑफ अयोटिक वाल्व, एंड पी टू का मतलब क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वाल्व। ठीक है, अब इसके दरमियान जो टाइम होते हैं वो जीरो नहीं होते, यानी पहले एफ टू प्रोड्यूस होती हैं, इसके बाद जो होती हैं पी टू प्रोड्यूस होती हैं, और इसके दरमियान जो नॉर्मल टाइम है वो तकरीबन होता है 30 मिली सेकंड। ठीक है, अगर ये टाइम जो है 30 मिली सेकंड से कम होता है इसको बोलते हैं नैरो स्प्लिट। ठीक है, ये नैरो स्प्लिट बोलते हैं इसको। ठीक है, दिस इज कॉल्ड एज अ नैरो स्प्लिट। इफ ए टू इज मोर देन 30 मिली सेकंड फार फ्रॉम पी टू, या तो ए टू में फ़र्क आया है या तो पी टू में फ़र्क आया है, तो अगर इनके दरमियान ए टू पी टू के दरमियान टाइम डिफरेंस जो है वो 30 मिली सेकंड से ज़्यादा होता है, यानी वाइड होता है, मोर टाइम होता है, इसको हम बोलते हैं वाइड स्प्लिट एस टू। ठीक है, when the time between a two p2 is more than 30 millisecond, this is known as a wide split. now यहाँ पे एक पॉइंट नोट कीजिए कि कौन सा पॉइंट है जहाँ पे हम S2 को अच्छी तरह से स्कल्टेट कर सकते हैं, यानी इसको इर्ब्स पॉइंट पे, इर्ब्स पॉइंट्स जो हैं, इर्ब्स पॉइंट है जिसमें हम अच्छी तरह से इसको फील कर सकते हैं। अब इर्ब्स पॉइंट कौन सा पॉइंट है, ये हैं थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, लेफ्ट या राइट, तो हम पढ़ेंगे लेफ्ट साइड, और स्टर्नम के लेफ्ट साइड पे होता है ना, और ये स्टर्नम से दूर होता है या स्टर्नम के करीब होता है, यानी तो थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। ठीक है, और दूसरी बात ये क्या है, पेरास्टर्नल लाइन। ठीक है, यानी स्टर्नम के करीब होता है पेरास्टर्नल लाइन। ठीक है, दिस इज क्लोज टू दी पेरास्टर्नल लाइन। तो जो हमारे पास इर्ब्स पॉइंट है, इर्ब्स पॉइंट क्या होता है, दिस इज अ पॉइंट, लेट्स से फॉर एग्जाम्पल दिस इज स्टर्नम। ठीक है, ये है लेफ्ट साइड, ये है हमारे पास राइट साइड। ठीक है, तो ये वन आवर टिब्रा, ये है दूसरा रिब्स, ये है तीसरा रिब। ठीक है, चौथा रिब्स है लेट से। तो जो हमारे पास क्या है, जो फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, सेकंड एंड थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट साइड एंड पेरिस्टर्नल बॉर्डर। ठीक है, यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये क्या है, इर्ब्स पॉइंट है। ठीक है, दिस इज द इर्ब्स पॉइंट। ठीक है, एट दिस पॉइंट S2 इज इजीली इर्ब्ड। तो ये क्या है, हमारे पास S2 है। अब इसके बाद जो है, इसके बाद क्या है कि यहाँ पे आते हैं जो स्टेप 1 में दिया है फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, जो मैंने नैरो स्प्लिटिंग की बात की, यानी फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग वो ज़्यादा नहीं होती, लेस देन 30 मिलीसेकंड होती हैं। देखिए ये होता क्या है इसमें, जब हम इंस्पायरेशन करते हैं, ठीक है, व्हेन वी आर गोइंग टू डू इंस्पायरेशन, तो इंस्पायरेशन में क्या होता है, ब्लड जो है राइट साइड पे ज़्यादा आता है, और ये क्यों ड्रॉप होती है इंट्राथोरेसिक प्रेशर। ठीक है, जब हम इंस्पायरेशन करते हैं तो इंट्राथोरेसिक यानी चेस्ट के अंदर प्रेशर कम हो जाती है, वेनस रिटर्न जो होता है इंक्रीज होता है, और राइट वेंट्रिकुलर फीलिंग जो है इंक्रीज हो जाती है। ये मैंने पहले बताया, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब दोबारा इस पर टाइम देने की ज़रूरत नहीं है कि वेनस रिटर्न ज़्यादा होगा तो राइट एटीएम में ब्लड ज़्यादा होगा, फिर राइट वेंट्रिकुलर ब्लड ज़्यादा होगा। ठीक है ना, ये मैंने पहले बताया, आप खुद सोच लीजिए इसके ऊपर। तो इंक्रीज राइट वेंट्रिकुलर फीलिंग, इंक्रीज राइट वेंट्रिकुलर स्ट्रोक वॉल्यूम, इंक्रीज राइट वेंट्रिकुलर इंजेक्शन टाइम। अब यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस और एक नया चीज़ जो है यहाँ पे आ गया। ठीक है, कि इसका मतलब क्या है, ये थोड़ा डिफरेंट है, जो नया चीज़ होता है उसको मैं हाईलाइट करूँगा और उसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा, जो पुरानी चीज़ें होती हैं उसको मैं इतना ज़्यादा फिर एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि एक बार एक्सप्लेन की है। लेट्स फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहा गया है कि जब राइट वेंट्रिकुलर स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ता है, ठीक है, और राइट वेंट्रिकुलर इजेक्शन टाइम इंक्रीज होता है, इसका मतलब यह है कि लेट्स से फॉर एग्जांपल दिस इज राइट वेंट्रिकल। ठीक है, ये राइट वेंट्रिकल है और ये क्या है, पल्मोनरी आर्टरी है। ठीक है, ये क्या है, पल्मोनरी आर्टरी है। ठीक है, ये राइट एट्रियम हो गया। अब इसमें ये बोल रहे हैं कि जब जितना राइट वेंट्रिकल या लेफ्ट वेंट्रिकल दोनों के लिए आप ले सकते हैं, अगर इसके अंदर जितना ब्लड ज़्यादा होगा, ये लिख ले, the more the amount of blood in the ventricles, the more the time will it take to pump the blood. लेट्स फॉर एग्जांपल से राइट वेंट्रिकल का एग्जांपल लेते हैं, ये है राइट वेंट्रिकल। अब इसमें अगर ब्लड कम है तो ये ब्लड को जल्दी पंप करेगा। ठीक है, तो अगर ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के अंदर जल्द पंप होगा तो पल्मोनरी आर्टरी का वाल जो है वो भी जल्द क्लोज होगा। ठीक है, तो लेस अमाउंट के केस में क्या होता है, P2 अगर सुन, लेकिन अगर राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड ज़्यादा है, ठीक है, अगर राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड ज़्यादा है तो फिर क्या होगा, राइट वेंट्रिकल विल टेक मोर टाइम टू पम्प द ब्लड इनटू द पल्मोनरी आर्टरी। इस तरह लेफ्ट वेंट्रिकल के लिए भी ले सकते हैं आप, क्योंकि ब्लड ज़्यादा होते हैं
तो वेंट्रिकल के लिए थोड़ा टाइम लेने की, मतलब उसको थोड़ा टाइम लेना चाहिए, यानी वो थोड़ा, उसको थोड़ा टाइम की ज़रूरत होती है कि वो ब्लड को पंप करे। तो ज़्यादा ब्लड होगा, वॉल्यूम ज़्यादा होगा, तो टाइम भी ये क्या लेगा, ज़्यादा लेगा। अगर टाइम ज़्यादा लेगा तो फिर पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ब्लड जो है लेट जाएगा और ये पल्मोनरी आर्टरी भी लेट क्लोज होगी। इसका मतलब हमारे पास ये है कि ये P2 क्या होगा, थोड़ा डिले होगा। P2 क्या होगा, डिले होगा। कब, जब राइट वेंट्रिकल में ब्लड ज़्यादा होगा। तो इंस्पायरेशन में क्या होता है, ब्लड की जो वेनस रिटर्न है ड्यूरिंग द इंस्पायरेशन, वेनस रिटर्न इंक्रीज हो जाते हैं। तो इंक्रीज जब हो जाता है तो इसका मतलब क्या है कि P2 डिले हो जाती है, ठीक है। तो जो P2 है, P2 वो इंस्पायरेशन के दौरान डिले होती हैं। इसका मतलब है कि हम जो स्प्लिटिंग देखते हैं ना, S2 की जो स्प्लिटिंग है, दिस इज वेरी क्लियर ड्यूरिंग इंस्पायरेशन या एक्सपायरेशन। तो हम कहेंगे इंस्पायरेशन के दौरान S2 का जो स्प्लिटिंग है वो क्लियर होता है, क्योंकि P2 और A2 के दरमियान फर्क ज़्यादा आ जाता है, तो हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए से इजीली फील कर सकते हैं। तो दैट्स हाउ दे से। तो फिर क्या होगा, डिले क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वाल होगा, क्योंकि ब्लड जो है लेट आता है तो क्लोज डिले होगा। डिक्रीज पल्मोनरी इम्पेडेंस, यानी पल्मोनरी जो इम्पेडेंस है, यानी जो रुकावट है वो भी कम होगा। यानी इसका मतलब कि इंक्रीज कैपेसिटेंस ऑफ पल्मोनरी सर्कुलेशन, यानी पल्मोनरी सर्कुलेशन जो है वो उनकी कैपेसिटेंस ब्लड के लिए ज़्यादा होगी, ब्लड ज़्यादा उनके अंदर जाएगा। एंड आल्सो अकर ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, इसमें क्या होगा, इंस्पायरेशन के दौरान ये कैपेसिटेंस जो होती है पल्मोनरी सर्कुलेशन की वो भी ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो लंग के अंदर ब्लड ज़्यादा जाता है और क्या होता है कि क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वॉल बिकम लेट विच कंट्रीब्यूट टू डिलेड क्लोजर ऑफ पल्मोनरी वॉल। इसका मतलब यह है कि ब्लड जो है लंग की तरफ पुश होता है, ठीक है। तो बैकवर्ड जो है फ्लो कम होती है, क्योंकि रेजिस्टेंस आगे से कम है। तो रेजिस्टेंस कम होने की वजह से इसका वॉल जो है, इसके ऊपर प्रेशर यहाँ पे नहीं बढ़ता, यहाँ पे इसके ऊपर प्रेशर नहीं बढ़ता। तो इसमें होता है फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग और ये 30 मिलीसेकंड से कम होता है, ठीक है, A2 and P2। देन वी हैव वाइड स्प्लिट, ठीक है। वाइड स्प्लिट, वाइड स्प्लिट का मतलब क्या होता है कि जब हमारे पास लेट से A2, ठीक है ना, और इसके बाद जो P2 होता है, पहले A2 होता है और फिर P2 होता है, और उसमें टाइम का जो डिफरेंस है वो क्या है, 30 मिलीसेकंड से ज़्यादा है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, वाइड स्प्लिट। जब A2 और P2 के दरमियान टाइम का डिफरेंस 30 मिलीसेकंड से ज़्यादा होती है, इसको हम बोलते हैं वाइड स्प्लिट। अब कुछ कंडीशन है, इनको फिर मैं समराइज करूंगा आपके लिए, और वो एग्जांपल आपने याद रखना है, ठीक है। इट इज वाइड स्प्लिट जो है, इट इज सीन इन कंडीशन दैट डिले राइट वेंट्रिकुलर एम्पटिंग, ठीक है। यानी वो कंडीशन जहाँ पे ब्लड कम होता है राइट वेंट्रिकल के अंदर, जहाँ जो मैंने ऊपर डिस्कस किया। अगर राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड कम होगा तो फिर क्या होगा, P2 मतलब अर्ली होगा, ठीक है। क्या होगा, P2 विल बिकम, सॉरी P2 जो है वो क्या होगा, P2 जो है वो डिले होगा। देखिए, सीन इन कंडीशन दैट डिले राइट वेंट्रिकुलर एम्पटिंग, इसका मतलब ये है कि राइट वेंट्रिकल से जो पंप होता है ना ब्लड, वो अगर डिले हो जाए, मजीद डिले हो जाए, हमने ऊपर भी बात की है कि अगर हमारे पास P2 जो है नॉर्मली डिले होता है, ठीक है, अगर ब्लड ज़्यादा आता है जैसे कि इंस्पायरेशन में। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन है जिनमें राइट वेंट्रिकल से ब्लड जो है, राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड जाता है ना पल्मोनरी आर्टरी में, तो ये ब्लड लेट जाता है, यानी ये पल्मोनरी आर्टरी तक लेट पहुंचता है, तो P2 बिकम मोर डिलेड। जैसे कि पल्मोनरी स्टेनोसिस है, ठीक है। लेट्स से टेक एन एग्जांपल हियर। यहाँ पे फिर से ये हमारे पास राइट वेंट्रिकल है, ये क्या है, पल्मोनरी आर्टरी है, ठीक है। तो अगर पल्मोनरी स्टेनोसिस है, यानी पल्मोनरी वाल जो है स्टेनोटिक है, तो इसका ल्यूमेन जो है या इसका जो डायमीटर है वो डिक्रीज होगा। जब इसका डायमीटर डिक्रीज होता है तो क्या होता है कि राइट वेंट्रिकल पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ब्लड पंप नहीं कर सकता। अगर पंप कर सकते हैं तो मुश्किल से कर सकते हैं, और यहाँ पे जो ब्लड जमा हो जाता है वो कम होता है, ठीक है। तो इट टेक अ लॉट ऑफ टाइम टू पंप द ब्लड फ्रॉम लेफ्ट राइट वेंट्रिकल इनटू द पल्मोनरी आर्टरी, दस P2 बिकम मोर डिलेड। P2 क्या होता है, डिलेड होता है, ठीक है, मोर देन नॉर्मल। P2 जो होता है वो मोर देन नॉर्मल डिलेड होता है। तो इस वजह से स्प्लिट जो होता है ज़्यादा होता है, यानी A2 हो जाते हैं लेकिन P2 काफ़ी देर बाद आ जाता है, तो इट बिकम डिलेड। इस तरह राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक है, ठीक है, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में क्या होता है, लेट्स से फॉर एग्जांपल दिस इज द लेफ्ट वेंट्रिकल, दिस इज द राइट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है। अब ये हैं, दिस इज द लेफ्ट बंडल ब्रांच एंड दिस इज द राइट बंडल ब्रांच, ठीक है। इससे ब्रांच फिर निकलते हैं, इसका विच आर कॉल्ड एज पर्किंजी फाइबर्स, ठीक है, पर्किंजी फाइबर्स। लेट्स से यहाँ पे बंडल ऑफ हीज होता है, ठीक है, बंडल ऑफ हीज। अब ये हैं लेफ्ट बंडल ब्रांच
ये क्या है, राइट बंडल ब्रांच है, ठीक है। तो जो हमारे पास राइट बंडल ब्रांच जिसकी यहाँ पे जिक्र किया गया है, राइट बंडल ब्रांच, इसका अगर ब्लॉक हो जाए, ठीक है, लेट्स से वी हैव राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, दिस इज ईयर इट इज ब्लॉक, ठीक है। तो क्या होता है, यहाँ पे कंडक्शन जो है नहीं होगा, क्योंकि परकिंजी फाइबर और बंडल ब्रांच जो कंडक्शन करता है वो क्या करता है, तेज करता है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे बंडल ब्रांच ब्लॉक है तो परकिंजी फाइबर या राइट बंडल ब्रांच के जरिए से कंडक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो कंडक्शन किस तरह से होगा, माइसाइड टू माइसाइड होगा, ठीक है। हमें पता है, हमें जानना चाहिए कि जब हमारे पास जो बंडल ब्रांच है वो ब्लॉक हो जाए तो कंडक्शन उनसे नहीं होता, फिर माइसाइड टू माइसाइड कंडक्शन होता है, ठीक है। और ये भी याद रखें, नोट कीजिए कि जो माइसाइड टू माइसाइड कंडक्शन है वो स्लो होता है इस कंपेयर टू बंडल ब्रांच कंडक्शन, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर माइसाइड टू माइसाइड कंडक्शन है तो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी राइट साइड पे कम होगी। अगर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी राइट साइड पे कम होगी तो राइट वेंट्रिकल इजीली, मतलब वो कंट्रैक्शन में प्रॉब्लम आएगा, यानी राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्शन डिक्रीज होगी। जब राइट वेंट्रिकल की कंट्रैक्शन नहीं होती या डिक्रीज होती है तो क्या होगा, यहाँ पे ब्लड जो है नहीं जाएगा या डिक्रीज जाएगा, और फिर क्या होगा, इस तरह फिर ये भी लेट क्लोज होगा। तो इसमें भी क्या होता है, वाइड स्प्लिट S2 होगा, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, ठीक है। तो दो कंडीशन मैंने डिस्कस की, एक हो गया राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, ठीक है, और एक हो गया पल्मोनरी स्टेनोसिस। ये दो कंडीशंस हैं, दीज आर द टू कंडीशन इन विच वी हैव डिक्रीज वाइड स्प्लिट S2, ठीक है। ये दो कंडीशन मैंने डिस्कस की जिनमें वाइड स्प्लिट S2 होता है। अब क्या होता है कि cause it causes delayed pulmonic sound especially on inspiration and exaggeration of a normal splitting। इसका मतलब क्या है, ये एन एक्सरेशन ऑफ नॉर्मल स्प्लिटिंग का मतलब कि जो नॉर्मल स्प्लिट होता है उसको हम एक्सरेट मतलब इंक्रीज करते हैं, इंक्रीज का मतलब बढ़ाते हैं। तो ये होगी वाइड स्प्लिट, ठीक है। ये यहाँ पे मैंने ये छोड़ा फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। देखिए सबसे पहले होता है S1, व्हेन वी हैव S1 में क्या होता है, जब मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल क्लोज हो जाते हैं ड्यूरिंग दी, मतलब इस सिस्टोल के दौरान। तो फिर इसके बाद डायस्टोल होता है, और डायस्टोल में हमारे पास प्रोड्यूस होते हैं S2 में पहले प्रोड्यूस होता है A2 और फिर होता है P2। ये है एक्सपायरेशन, ये है इंस्पायरेशन। तो मैंने बोल दिया यहाँ पे, लेट से यहाँ पे लिखते हैं कि जो S2 हैं वो एक्सपायरेशन के दौरान, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन A2 होगा और फिर P2 होगा, इस तरह इसका मैं लाइंस ड्रा कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन जो इंस्पायरेशन है, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन A2 जो है वो तो उसी टाइम पे होगा जिस टाइम A2 होते हैं, लेकिन जो P2 है वो डिले होगा। क्यों डिले होगा, क्योंकि राइट वेंट्रिकल में ज़्यादा ब्लड आए, और हमें पता है कि जब ब्लड ज़्यादा आते हैं तो पंपिंग में टाइम ज़्यादा लेते हैं, और जब पंपिंग में टाइम ज़्यादा लेते हैं तो पल्मोनरी क्लोजर भी टाइम ज़्यादा लगेगा। तो P2 क्या होगा, डिले होगा, और इसके लाइन इंक्रीज होंगे, यानी यहाँ पे इतना गैप है और यहाँ पे गैप बढ़ गया, ठीक है। द गैप इज इंक्रीज इन इंस्पायरेशन इज कंपेयर टू एक्सपायरेशन। दिस इज नॉर्मल फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, यहाँ पे लिखा है, ठीक है। यहाँ पे दिस इज द नॉर्मल डिले एंड दिस शुड बी लेस देन 30 मिलीसेकंड एंड दिस इज द ई मीन एक्सपायरेशन, आई मीन इंस्पायरेशन। यहाँ क्या है, वाइड स्प्लिट है। अब S2 है, S2 के बाद A2 है, ठीक है। एक्सपायरेशन के दौरान भी मतलब वाइड है, इतना है, और इंस्पायरेशन के दौरान तो फिर मोर वाइडर होता है, ठीक है। दिस इज नॉर्मल डिले, और ये डिले होता कहाँ पे, P2 में होता है, ठीक है। इंस्पायरेशन के दौरान P2 में क्या होता है, डिले होता है, ठीक है। डिले इसलिए होता है कि या तो आयोटिक स्टेनोसिस, सॉरी पल्मोनरी स्टेनोसिस होती है, या राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक होता है, ठीक है। इसके अलावा हम, मैं बाद में कुछ कंडीशन लिखूंगा जिनमें भी हमारे पास क्या होता है, वाइड स्प्लिट होता है। अगर आप लोगों ने याद रखना है तो अच्छी बात है, ठीक है। अगर याद रखना है तो अच्छी बात है, वरना ये दो कंडीशन जरूर याद रखें, ठीक है। इसके बाद क्या है, फिक्स स्प्लिटिंग का क्या मतलब होता है और ये किन किन कंडीशन में होता है। अब ये फिक्स स्प्लिटिंग जो है ये भी वाइड स्प्लिट में आते हैं, ठीक है। वाइड स्प्लिट होता है, यानी स्प्लिटिंग तो होती है मोर देन नॉर्मल, मोर देन 30 मिलीसेकंड होते हैं, बट ये स्प्लिटिंग फिक्स होती है। फिक्स का मतलब क्या है, अब फिक्स का मतलब ये है कि जैसे कि मैंने बोला कि जब इंस्पायरेशन होती है तो S2 जो होता है वो नैरो होता है, लेकिन जब इंस्पायरेशन होती है तो वो क्या होता है, वाइड हो जाता है। वाइड का मतलब कि टाइम डिफरेंस 30 मिलीसेकंड से ज़्यादा हो जाता है। लेकिन कुछ कंडीशन है जिनमें इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में दोनों के दौरान स्प्लिटिंग जो होती है, चूंकि वाइड तो होती है लेकिन वो चेंज नहीं होते,
वो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करते। वो कौन सी कंडीशन है, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फिक्स का मतलब ये है, फिक्स मीन नॉट डिपेंडेंट अपॉन inspiration and expiration. It means constant. Whether it is expiration or whether it is inspiration, it does not depend upon this. तो वाइट तो होगा। अब कौन सी कंडीशन है जिनमें ये होता है? नंबर 1 है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, अब एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में क्यों होता है? लेट्स फॉर एग्जांपल दिस इज द एट्रियल सेप्टम, ठीक है, ये है राइट एट्रियम, ये है लेफ्ट एट्रियम, और ये है राइट वेंट्रिकल, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है सुपीरियर इंफीरियर वेना केवा, ठीक है। यहाँ पे है सेप्टम विच इज एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। अब तवज्जो से सुनिए कि जब एक इंस्पायरेशन होता है, ठीक है, व्हेन वी हैव इंस्पायरेशन, तो इंस्पायरेशन में हमें पता है कि जो वेनस रिटर्न है वो बढ़ जाता है, ठीक है, वेनस रिटर्न इंक्रीज हो जाता है। अब वेनस रिटर्न इंक्रीज है, लेट्स इससे पहले एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में शंट किधर से होता है? लेफ्ट टू राइट होता है। ये लेफ्ट एट्रियम है, ये है राइट एट्रियम। क्योंकि प्रेशर लेफ्ट एट्रियम में राइट एट्रियम के मुकाबले में ज्यादा होता है, तो शंट जो होता है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में किधर होता है? लेफ्ट टू राइट होता है, ठीक है, लेफ्ट टू राइट, ये है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। तो लेफ्ट टू राइट क्या है? शंट होगा एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में। लेकिन जब इंस्पायरेशन होता है, क्या होता है? इंस्पायरेशन, तो इंस्पायरेशन के दौरान राइट एट्रियम के अंदर ज्यादा ब्लड आता है, तो प्रेशर जो है राइट एट्रिया का बढ़ जाता है। तो इस केस में, इंस्पायरेशन के केस में, जो प्रेशर डिफरेंस की वजह से लेफ्ट एट्रिया से राइट एट्रिया की तरफ ब्लड आता है, ये ब्लड इंस्पायरेशन के दौरान लेफ्ट एट्रिया से या तो कम आता है या नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि लेफ्ट एट्रिया के अंदर इंस्पायरेशन के दौरान खुद भी प्रेशर बढ़ जाते हैं, और वो प्रेशर इसलिए बढ़ते हैं क्योंकि वेनस रिटर्न इंक्रीज होती है। सो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन the pressure difference between left atrium and the right atrium decreases. This is because the pressure inside the right atrium increases and the right because the venous return is increased. So the amount of blood coming to the right atrium will be more. It is more because some blood is coming from left atrium and some is during the inspiration. But now take another example, or what I mean, now during inspiration what will happen? During the inspiration, the amount of blood that is coming through the venous return is decreased. So the pressure in the right atrium decreases and the pressure difference between left atrium and the right atrium increases. तो जो डिक्रीज वेनस रिटर्न में आता है एक्सपायरेशन के दौरान जो वेनस रिटर्न में डिक्रीज आते हैं और प्रेशर में जो कमी आती है राइट एट्रियम के अंदर, वो कमी जो है पूरा हो जाती है लेफ्ट टू राइट शंट की वजह से, क्योंकि प्रेशर डिफरेंस लेफ्ट और राइट के दरमियान बढ़ जाती है। तो एक्सपायरेशन के दौरान चूंकि राइट एट्रियम के अंदर ब्लड ज्यादा आता है, सॉरी कम आता है, एक्सपायरेशन के दौरान राइट एट्रियम के अंदर ब्लड कम आता है एज कम्पेयर टू इंस्पायरेशन, तो फिर शंट के जरिए से ज्यादा आता है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आया एक्सपायरेशन हो या इंस्पायरेशन हो, राइट एट्रियम और फिर राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड जो है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में कांस्टेंट आएगा, ठीक है, कांस्टेंट ब्लड विल कम into the right atrium and right ventricle in case of atrial septal defect, whether it is expiration or whether it is inspiration. I hope आपको ये कंसेप्ट याद आया होगा, और ये इंतहाई इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो अगर राइट एट्रियम के राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड कांस्टेंट आता है, तो इसका मतलब ये है कि अगर एक्सपायरेशन हो या इंस्पायरेशन हो, A2 P2 जो है वो कांस्टेंट होंगे। हाँ, ज्यादा आते हैं नॉर्मल के मुकाबले में, तो वाइड तो होंगे, क्योंकि अगर ब्लड ज्यादा है तो राइट वेंट्रिकल मतलब ज्यादा टाइम लेते हैं ब्लड को पंप करने में पल्मोनरी आर्टरी के अंदर, लेकिन एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन के दोनों के दौरान राइट वेंट्रिकल के अंदर कांस्टेंट ब्लड आएगा। दिस इज द कंसेप्ट यू शुड रिमेंबर। तो वो फिक्स स्प्लिटिंग जो है ये कैसे हम कहते हैं कि ये आता है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में, लेफ्ट टू राइट शंट, ठीक है, इंक्रीज राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल वॉल्यूम, ठीक है। जब लेफ्ट टू राइट शंट होती है कहते हैं कि तो फिर राइट एट्रियम के अंदर और राइट वेंट्रिकल के अंदर वॉल्यूम ज्यादा होता है।
इंक्रीज फ्लो थ्रू पल्मोनरी वाल के जरिए से जो फ्लो होती हैं वो बढ़ जाती हैं। डिलेड पल्मोनरी वाल क्लोजर इंडिपेंडेंट ऑफ रेस्पायरेशन। रेस्पायरेशन का मतलब एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन। अब यहाँ पे उन्होंने ये नहीं बताया कि कैसे इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के दौरान ये फिक्स होता है, ये मैंने आपको बता दिया। आप मैंने जो खी दिया वो यहाँ पे लिख के मैं नहीं लिख सकता सारा, तो यहाँ पे देख लो ये एक्सपायरेशन है, ये इंस्पायरेशन है, AS1 है, ये AS2 है, दोनों जो हैं सेम है, ठीक है। ये वाला जो फासला है और ये वाला जो फासला है हेवन के नॉर्मल से ज़्यादा है, लेकिन फिर क्या है कांस्टेंट है। देयर इज नो डिफरेंस इन A2 P2 during the inspiration and expiration. Now we have another thing which is called as a paradoxical splitting. Paradoxical splitting क्या होती है? नॉर्मली हमें पता है कि A2 जो होता है पहले होता है P2 के मुकाबले में, ठीक है, लेकिन कभी कभी ये चीज़ उल्टा हो जाती है। यानी मतलब ये है कि पहले P2 हो जाती है और इसके बाद जो है A2 हो जाती है। लेट्स से दिस इज द पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में इस तरह होता है कि जो S2 है वो इस तरह हो जाता है P2 एंड A2 एबनॉर्मल हो जाते हैं। डी पहले P2 होती है और इसके बाद A2 होती है, दैट इज पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग हेल्ड इन कंडीशन दैट डिले आयोटिक वाल क्लोजर। अब आयोटा लेट से अगर आयोटा लेट क्लोज होता है तो पहले पल्मोनरी आर्टरी क्लोज होगी, इसके बाद आयोटा क्लोज होगी ना, तो इस वजह से आयोटिक जो है वो पल्मोनरी के मुकाबले में यानी इसके बाद वो क्लोज होती हैं और A2 कंपोनेंट इस वजह से बाद होती है P2 के, जैसे कि आयोटिक स्टेनोसिस में, ठीक है। आयोटिक स्टेनोसिस में क्या होता है कि जो ये लेफ्ट ये आयोटा है, ठीक है, दिस इज दी आयोटा, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। तो अगर पल्मोनरी स्टेनोसिस है तो लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर के जरिए से आयोटा के अंदर ब्लड जो है वो कम जाएगा, तो फिर P2 भी कम जाएगी क्योंकि ऊपर से ब्लड का प्रेशर नहीं आएगा, ठीक है, ऊपर से वापस ब्लड का प्रेशर कम होगा तो P2 विल क्लोज लेट, दैट विल बी सो लेट इवन A2 will close late and this will be so late that it will be occurring after the P2, ठीक है। aortic stenosis में इस तरह होता है। इसके बाद है लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक। जिस तरह मैंने कहा कि राइट बंडल ब्रांच में क्या होता है राइट वेंट्रिकल काम नहीं करता, तो इस तरह लेफ्ट बंडल ब्रांच में लेफ्ट वेंट्रिकल काम नहीं करेगा, और काम नहीं करेगा तो पल्मोनरी आर्टरी आयोटा के अंदर ब्लड जो है वो कम या लेट पंप होगा और इस वजह से आयोटा भी क्लोज होगा, और इतना क्लोज होगा वो लेट क्लोज होगा, इतना लेट होगा कि ये P2 के मुकाबले में लेट होगा। अब ये क्या है नॉर्मल क्लोजर, नॉर्मल ऑर्डर ऑफ सिमिलुनर वाल। सिमिलुनर वाल कौन से वाल होते हैं? जो आयोटिक और पल्मोनरी वाल है, इनको हम क्या बोलते हैं सिमिलुनर वाल, ठीक है। तो जो नॉर्मल ऑर्डर है क्लोजर का सिमिलुनर वाल का वो है रिवर्स्ड, वो क्या हो जाते हैं रिवर्स हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि हमें पता है कि पहले A2 होता है इसके बाद P2 होता है ना, इसमें क्या होता है पहले P2 होती है फिर A2 होती है। इन पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग P2 अकर बिफोर A2, दिस इज इंपॉर्टेंट, जो मैंने बोल भी दिया है ना कि पैराडॉक्सिकल मतलब उल्टा स्प्लिटिंग में क्या होते हैं P2 जो होते हैं A2 के मुकाबले में पहले होते हैं। ऑन इंस्पायरेशन अब क्या होगा, अगर हम इंस्पायरेशन करते हैं तो इंस्पायरेशन की वजह से हमारा P2 लेट होगा, तो अब यहाँ पे P2 पहले होता है और फिर A2 पहले बाद में होता है, लेकिन दिस लेट्स से P2 दिस इज A2 दिस इज P2 दिस इज A2। अगर इंस्पायरेशन है तो P2 क्या होगा लेट होगा एंड इट विल गो टुवर्ड A2, यानी इंस्पायरेशन के दौरान ये दोनों क्लोज होंगे। ऑन इंस्पायरेशन P2 क्लोजेस लेटर एंड मूव क्लोज टू A2, ठीक है, ठीक है, क्लोज होगा A2 के मुकाबले में, पैराडॉक्सिकली एलिमिनेटिंग द स्प्लिट, और इस वजह से स्प्लिट जो है वो खत्म होगा, ठीक है। ऑन एक्सपायरेशन जब एक्सपायरेशन होती है तो P2 जो है P2 क्या होती है एक्सपायरेशन के दौरान क्या P2 अर्ली होती हैं, ठीक है, अर्ली होती हैं। द स्प्लिट क्या होगा कैन बी हेड अपोजिट टू फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, तो एक्सपायरेशन के दौरान P2 क्या होता है अर्ली होता है, तो फिर जो स्प्लिट होगा वो हमें फील होगा। इसके अलावा हमारे पास सिंगल S2 भी होते हैं, क्या होता है सिंगल स्प्लिट S2 भी होता है, सिंगल स्प्लिट, और इसमें क्या होता है A2 और P2 सेम टाइम पे होते हैं, ठीक है, एट सेम टाइम A2 और P2 जो होते हैं वो सेम टाइम पे होती हैं। तो यहाँ पे क्या है P2 बिकम अर्ली देन दैट ऑफ, अब एक्सपायरेशन के दौरान क्या होता है एक्सपायरेशन के दौरान P2 जो होती हैं वो क्या होती हैं अर्ली होती हैं, तो स्प्लिट जो होते हैं ज़्यादा होते हैं, ये उधर उसके मुकाबले में जो हमने पहले जिसका अपोजिट लगा, एक्सपायरेशन के दौरान जो P2 डिले हो जाती हैं तो ये A2 की क्लोज जाती हैं। तो ये क्या है हमारे पास वी हैव दिस इज स्प्लिटिंग ऑफ S2। इसके बाद अब यहाँ पे समरी थोड़ा लिखूंगा मैं, और अगर आपको
तो आप नोट कर सकते हैं। अब इसमें जो वायर स्प्लिट H2 है, इसमें एक होता है फिक्स स्प्लिट, ठीक है, और इसके अलावा जो होते हैं वेरिएबल स्प्लिट होते हैं, जो क्या होते हैं, डिपेंड करते हैं एक्सपायरेशन और एक्सपायरेशन के ऊपर, ठीक है। तो ये फिक्स S2 हमने पढ़ा, ठीक है। इसके अलावा क्या है, वेरिएबल S2, लेट्स से वायर स्प्लिट S2, ठीक है, वायर स्प्लिट S2, वायर स्प्लिट S2 होता है वेरिएबल, और एक क्या होता है, फिक्स्ड होता है, ठीक है। फिक्स्ड जो होता है वेरिएबल, एक हो गया हमारे पास फिक्स। वेरिएबल होता है वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में, ये आपने याद रखना है, अगर याद रख तो बेहतर है, ठीक है। मिटल रिगर्गिटेशन में भी होता है, और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में, ठीक है। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में जो होता है इस तरह वेरिएबल होता है। जो फिक्स होता है इसमें एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है, इसके अलावा जो है ना, इसके अलावा जो है TAPVC ये भी है, टोटल एनोमलस पल्मोनरी वेनस कनेक्शन, ठीक है। और होल्ट ओरम, ठीक है, एक सिंड्रोम है होल्ट ओरम सिंड्रोम, ये कुछ कंडीशन है जिनमें ये होता है, ठीक है। सो आई होप आपको ये अंडरस्टैंड होगा। इसके बाद मजीद इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे।